الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله إلا الله وحده لا شريك له ونشهد أن محمدًا عبده ورسوله اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى إبراهيم إنك حميد مجيد رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي رب زدني علما رب زدني علما رب زدني علما أما بعد فأعوذ بالله السميع العليم وبوجهه الكريم وسلطانه القديم من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم وإنك لعلى
خلق عظیم. ہر قسم دی حمد و ثنا، تعریفات، تسبیحات، تمجیدات بزرگی، کبریائی، وڑیائی، بادشاہی اور شہنشاہی اللہ مالک العلامی ذوالجلالی والاکرام دی ذات واسطے خاص، جو اس کائنات دا خالق و مالک ہے، راضی کے داتائے، مشکل کشائے، حاجت روائے، غوث اعظم، دستغیر، گنج بخش، لج پال، غریب نواز، او دی ذات دے اندر، او دی صفات دے اندر، او دی معاملات دے اندر کوئی بھی شریک نہیں. مختصر حمد و ثنا تو بعد درود و سلام دے لائق آقا دو جہاں، سرور کون و مکان، امام الانبیاء، سید الانبیاء، آمینہ دلال، پیکر حسن و جمال، صاحب شرف و کمال، پیغمبر بے مثال، اس پوری کائنات نالوں عظیم، اعلیٰ اور عرفا انسان، ایمان والیاں دے دلان دی بہار جناب محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم دی ذات اعلیٰ و بالا و مطہرہ دی اوپر اللہ رب کریم ساڑے ساریاں دی طرفوں لا تعداد بے حد و حساب ان گنت لکھاں تے کروڑاں درود و سلام دیاں بارشاں نازل فرمائے. حضرات، دنیا دے اندر بندہ کسے دے نال محبت کردا ہے، پیار کردا ہے، کسے سبب اور وجہ تو کوئی دل نو تاں چنگا لگدا ہے کہ کسے دی صورت سونی ہے، کوئی تاں چنگا لگدا ہے کہ او دی آواز سونی ہے، کوئی تاں چنگا لگدا ہے کہ او دا کردار اور اخلاق سونا ہے، او دی گفتار سنی ہے، او دا زندگی دا رہن سہن، او دی زندگی دے معاملات سنے نے. انسان دا کردار ایک ایسی چیز ہے کہ جیڑا ساریاں چیزاں دے اوپر غالب آ جاندا ہے. مثال دے طور تے ایک بندہ ہے، بڑا جی خطیب ہے، بڑا جی قاری ہے، بڑا جی واعظ ہے، بڑا او دا آواز ہے، لیکن جدو بندے آندے نے او دا کردار چنگا نہیں تے ساری گل رہ جاندی ہے. جدو بندے آندے نے کہ فلانا بندہ بڑا عہدے دار ہے اور فلانا بندہ فلانی پوسٹ دے افسر ہے اور ایدے کول فلانا رینک ہے، لیکن جدو گل آؤندی ہے یہ کردار کیسا ہے، کردار نہیں ٹھیک، ساری گل رہ جاندی ہے. جدو رشتے دے معاملات طے پائے جاندے نے تے لوگ کی ویندے نے کڑی منڈے دا کردار کیسا ہے، بظاہر تے ویکھ لیا ہوندا ہے نا، ہن اگوں چیک کردے نے، پھر لوگاں دے کولوں پچھدے نے، صفائیاں لیندے نے کہ انہاں دا کردار کس طرح دا ہے.
पता लगा किरदार है ते इंसान की जिंदगी खूबसूरत है। किरदार तो बगैर जिंदगी खूबसूरत नहीं। कई दफा इस तरह होंगे बंदा माड़ा होंगे, कमजोर होंगे, गरीब होंगे, ना कोई एडा सोहना होंगे, लेकिन उदा अखलाक एडा अच्छा और उदा किरदार एडा सोहना होंगे कि सारे लोग उदे नाल प्यार करते, सारे लोगों नूं वो चंगा लगता। पता ही लगा किरदार इंसान की जिंदगी के अंदर बहुत ही ज्यादा अहमियत रखता है। अगर इंसान का जाती किरदार नहीं तो उसकी जिंदगी फेल है। और आओ दुनिया कायनात के अंदर जिन्हें भी किरदार वाले आए, अखलाक वाले आए, सारे नालों आला, सारे नालों अफजल किरदार है ते तुहाडे और मेरे पीर जनाबे मुहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वालैहि वसल्लम दा किरदार है, आप दा अखलाक है। और आप दा अखलाक ही ते है सी जिदी वजह तो लोग मेरे पैगंबर दे दीवाने बन गए। लोग जनाब तेजी दे नाल मेरे पैगंबर दा किरदार और अखलाक वेख के कलमा पढ़ना शुरू हो गए। और सदके कुर्बान जावा मेरे पैगंबर दा किरदार जिदियां गवाहियां आप दे अपनियां ते दितियां ही दितियां ने, आप दे बिगाड़ियां भी दितियां ने, आप दे मुखालफा भी दितियां ने। आइए और आप दे किरदार दियां गवाहियां सदके जावा अरशां वाले रब ने भी दितियां ने। आओ कुराने करीम तवज्जो फरमाओ मेरे पैगंबर दा किरदार और अज साडा किरदार की है। इस बात ते इस जनाब टॉपिक ते चंद मारूजात पेश करनिया चाहना। अल्लाह को दुआ है अल्लाह सुन सुना के अमल करन दी तौफीक अता फरमाए। उची कह दो जरा अल्लाह हक और सच बयान करन दी तौफीक अता फरमाए। कुरान बड़े प्यारे अंदाज नाल इस बात का ऐलान कर रहा है। अल्लाह फरमांदे ने बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम नून वल कलम वमा यस्तुरून मा अंत बिनिअमत रब्बिका बिमजनून वइन्ना लकल अजरन गैर ममनून वइन्ना कलाला खुलुकिन अजीम। अल्लाह फरमांदे ने मेरे या सुनिया महबूबा नून वल कलमी मैनु कलम दी कसम है वमा यस्तुरून जेड़ा इहदे नाल लिखिया गया वे मा अंत बिनिअमत रब्बिका बिमजनून ए जड़े तेरे मुखालफ ने ए जड़े मक्के दे मुशरक ने ए तेनू नाउज़ बिल्ला ए मजनू कहिंदे ने पर सोने रब दे फजल दे नाल तू मजनू नहीं है। तू जनाब मावा इन्ना लकल अजरन गैर ममनून ते तेरा जड़ा अजर है जाया होने वाला नहीं है। वा इन्ना कलाला खुलुकिन अजी मैं रब ऐलान कर रहा वा मैं तेनों इखलाक दे आला दर्जे ते फैज कीता है। मैं तेनों सोने अखलाक वाला बनाया है, सोने किरदार वाला बनाया है। ये ते दुनिया दियां गल्लां ने, ये ते लोगां दियां गल्लां ने। सोने तेनों बनाण वाला मैं वा, तेनों पैदा करन वाला मैं वा, तेनों दुनिया ते भेजन वाला मैं वा, तेनों नबूवत अता करन वाला मैं वा। मैं रब ऐलान कर रहा वा वा इन्नका लाला खुलुकिन अजीम।
मैं तेनु सोने अखलाक वाला बनाया है, सोने किरदार वाला बनाया है। वीर जी किरदार ते इंसान दी जिंदगी खूबसूरत है। अगर जिद्दी जराब इंसान दी जिंदगी अंदरों किरदार उदा अच्छा ना होए, जिंदगी जेड़ी है वह इंसान की खूबसूरत नहीं बन सकती है। आओ हुण मैं अगे जिहड़ा पैगंबर का किरदार पैगंबर की जनाब अखलाक की गल करनी चाहना वा। आमीना दे लाल जनाब मुहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम नो अल्लाह पाक ने जो नबूवत अता की है तो अल्लाह ने फरमाया महबूब सोने हुण इन्हां लोगों नूं दावत दवो। अल्लाह फरमांदे ने या अय्युहल मुद्दसिर कुम फअनज़िर वरब्बका फकब्बिर वसियाबका फतहिर वर्रुज़ फहजुर। किते अल्लाह फरमांदे ने वअनज़िर अशीरतकल अकरबीन, ए मेरे सोनिया हुण इन्हां नूं दावत दवो। ते मेरे आका ने सब नालों पहली दावत कीदी दित्ती, सब नाल पहली दावत की दीती बोलो अहां की सुनिया, सब नाल पहली दावत की है ला इलाहा नहीं, ला इलाहा इल्ला दी गल बाद विच कीती है। सब नाल पहला मेरे आका ने दावत दीती है ते किरदार दी दावत दीती है। सब नाल पहला दावत किदी है? किरदार दी। वाकया तुसीं अगे सुनिया, मैं सिर्फ इशारा देना चाहना। आमीना दे लाल इस्लाम कोहे सफा ते चढ़ गए, मेरे आका ने मक्के वालियां नूं बुलाया, ओ मक्के दे लोगो जरा करीब आओ मेरी गल सुनो। ते सारे मक्के दे लोग अपने काम काज छड़ के आ गए। अगर कोई नहीं जा सकया उन्हें अपनी जगह ते अपना गुलाम भेजे आए कि जा सुन के ते आना ये मुहम्मद सल्लम की कहना चाह रहे ने। ते जो मक्के दे लोग जमा हो गए ते आमीना दे लाल फरमांदे ने मक्के दे लोगो मैं 40 साल का अरसा तुहाडे दरम्यान गुजारे आए। वीर जी एक दो साल 4 साल की गल नहीं बल्कि 40 साल का अरसा मेरे पैगंबर ने आख्या है, ऐ मक्के दे लोगो 40 साल का अरसा मैं तुहाडे दरम्यान गुजारिया है। इन्हां 40 साल के अंदर मेरे दिन ते मेरिया रातां तुहाडे सामने, मेरा बचपन मेरा लड़कपन मेरी जवानी ते जना मेरा जिंदगी दे मुआमला तुहाडे सामने। इत्थे ये मक्के दियां गलियां अंदर मैं खेड़िया, मक्के दियां गलियां अंदर मैं जवान होया, इन्हां मक्के दियां गलियां अंदर ही मैं पलदा रहा, इन्हां तुहाडे नाल ही सारे मुआमलात मेरे ने। ऐ मक्के दे लोगो मेरी जिंदगी दे 40 साल तुहाडे सामने ने, इन्हां नूं जरा फोलो ते सही, इन्हां नूं जरा चैक ते करो, ये 40 साल जरा खंगालो, इन्हां 40 सालां दा नचोड़ तुहाडा मेरे बारे की तजर्बा है, तुहाडा मेरे बारे की रिजल्ट है। इन्हां 40 सालां दे अंदर तुसीं मैनू किस तरह दा पाया है, मैं तुहाडे दरम्यान जिंदगी गुजारी है, ये 40 साल मेरे किस तरह के गुजरे ने। ते सारे मक्के वाले आंदे ने ऐ महबूब जी मां जर्रबना अलैका इल्ला सिदकन, ए महबूब सोनिया असा तुहानू जदों भी वेख्या सच बोलदे वेख्या है, अंत सादिक अंत अमीन। ऐ महबूब जी तुसी बचपन तो लैके हुण तक असा तुहाडी जुबान तो कदे झूठ नहीं बोल सुनिया, असा तुहानू कदी जड़ा वे ओ जनाब खयानत करन वाला नहीं पाया। तुसी ते जनाब गरीबां नाल हमदर्दी करन वाले, तुसी ते गरीबां दा ख्याल करन वाले, माड़ियां दा बोझ उठान वाले, तुसी लोगां नाल शफकत करन वाले, लोगां नाल मुहब्बत करन वाले, सोहणे अंदाज़ ते सोहणे जनाब तरीके दे नाल गुफ्तगो करन वाले। अज तक सानू नहीं इलम कि तुहाडी जात तो किसी नूं मक्के अंदर कोई तकलीफ पहुंची होवे। ओ लोगो मेरे पैगंबर ने सब नालों पहला अपने किरदार की गल अगे की है, इत्थे तेरे मेरे वास्ते पैगाम है, क्योंकि बाद अंदर मेरे आका ने तौहीद की दावत दीती है। पहला अपना किरदार लोगों नूं चेक करवाया है कि लोगो मेरा किरदार वेख लो साफ है, मेरा माजी बेदाग है,
ते हुण मैं अगली गल करनी चाहना वा। जे अज तक झूठ तुसा नहीं सुनिया, झूठ मैं अज भी नहीं बोलना, क्योंकि अल्लाह पाक ने झूठ नू हराम किया है। आका फरमांदे ने या अयो हन्नासु कोलो ला इलाहा इल्लल्लाह तमलिकुल अरब वल अजम। ए मक्के दियो लोगो फिर पढ़ लो ला इलाहा इल्लल्लाह, कामयाब हो जाओगे, कामरान हो जाओगे। वीर जी मनना ना मनना ते बाद दी गल है, उन्हें नहीं मनिया मेरे पैगंबर दी दावत नो, लेकिन किरदार ते उन्हें भी मनिया मेरे पैगंबर दा, सीरत ते उन्हें भी मनी है मेरे पैगंबर दी, उन्हें भी इस बात दी गवाही दिती है कि सोने दी जिंदगी दा किरदार बड़ा सोना है, सोने दी जिंदगी दा किरदार बड़ा आला है। अपना जिंदगी अंदर किरदार इस तरह दा बना कि तेरे दुश्मन भी तेरे किरदार दियां गवाहियां देवण। अपने अंदर कुछ इंज दियां खूबियां पैदा कर, अपने अंदर कुछ इंज दियां क्वालिटियां पैदा कर कि तेरे दुश्मन भी आखण साडा पावे दुश्मन जरूर है लेकिन ओदे अंदर ए खूबी जरूर है। हजरात इंज दा मामला अपने अंदर पैदा करिए। हुण अगे मैं दसना चाहना मेरे पैगंबर दा किरदार, ओए अपनिआं ते अपनिआं ने इन मेरे पैगंबर दे किरदार दियां गवाहियां इत्थे जनाब काफरां ने वी दित्तियां ने। अबू जहल जिहड़ा मेरे पैगंबर दा सब नालों वड्डा दुश्मन है, मेरे पैगंबर दे रात दे अंदर रोड़े टकाण वाला, मेरे पैगंबर नूं जगह जगह ते तंग करन वाला, मेरे पैगंबर दे जनाब सब नालों वड्डा जिहड़ा मुखालफ है वह भी आंदा सी गल एवे, मुहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम दी जात दे अंदर कोई शक नहीं है, इहदी जिंदगी दा किरदार जिंदगी दा अखलाक बड़ा सोहना है, लेकिन मैं चूंकि मैं भी सरदार हाँ ते मैं अगर इनू मन लवा ते मेरी सरदारी जांदी है। ओनू ओदी आकड़ी लै के बह गई, ओनू ओदी चौधरी लै के बह गई। हजरात वह भी मनता सी मेरे पैगंबर दे किरदार नो, उन्हों भी पता सी मेरे पैगंबर दी जिंदगी साफ है। हाय अल्लाह मैं कुर्बान जावा कैसा किरदार मेरे आकदम। सुलो हुदैबिया तो बाद मेरे आका ने चंद बादशाह ने जिन्हां दे वल खत लिखिया, खत दे अंदर उन्होंने आख्या कि तुसी जिहड़ा जनाब इस्लाम कबूल कर लो, तो मेरे आका अलैहि सलातो वसलाम ने रूम दे बादशाह हरकल वल खत लिखिया है, इहनू कैसर भी कहा जाता, इधर मेरे वल वेख्या जे। हुण मेरे पैगंबर दे किरदार दियां गल्लां, मेरे पैगंबर दी सीरत दियां गल्लां, मेरे पैगंबर दे अखलाक दियां गल्लां ने। इहदे कोल जदों खत आया है इत्तेफाक ऐसा है कि मेरे हजरत अबू सुफियान उदों अजे ने कलमा नहीं सी पढ़िया, मुसलमान नहीं सी होया, ये जनाब तिजारत दी गरज अंदर ये भी उस इलाके अंदर मौजूद सी, ओ जनाब हरकल दे शहर दे अंदर मौजूद सी। ते हरकल ने जदों खत पढ़िया ना, हरकल कहन लगा वेखो ते सही ना, ये शहर अंदर कोई मक्के तो आने वाला या कोई जनाब मदीना ए करीबी जानन वाला एदा कोई इत्थे बंदा आया होया है तिजारत दी गरज अंदर, तुहानू मेरे कोल लैके आओ। ते अबू सुफियान दा जिन्ना भी काफला सी जिन्ने भी लोग सन ए सारियां नू लै आंदा गया ते लिया के बादशाह दे सामने खड़ा कर दिता गया। हुण इधर मेरे वल वेखिया जे, हुण बादशाह भी काफर है, हजे अबू सुफियान ने भी कलमा नहीं पढ़िया, ते जिन्ने दरबारी हवारी ने सारे जनाब कोई भी मुसलमान नहीं, बल्कि उस शहर के अंदर कोई भी मुसलमान नहीं, कोई भी उस जगह ते कलमा पढ़न वाला नहीं, लेकिन उस जगह ते रब ने किरदार मेरे मुस्तफा दा चमकाया है, तस्करे मेरे मुस्तफा दे करवाए ने। आका फरमांदे ने जरा बादशाह हरकल कह लगा अच्छा भाई तुहाडे विचों ए मुहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जिहड़ा नबूवत दा दावेदार है इहदे सब नालों ज्यादा करीबी कौन है, कोई रिश्तेदार है वे? ते हजरत ते अबू सुफियान कहन लगे मैं आख्या मैं रिश्तेदार हाँ, उन्हें मैनू अगे कर लिया। कहन लगा मैं चंद सवाल तेरे कोलों करने ने, मैनू उन्हां सवालों के जवाब दे। कहन लगा हाँ जी पूछो। पहला सवाल जिहड़ा हरकल बादशाह ने किया हजरत अबू सुफियान दे कोलों, कहन लगा ये दसना जिन्हें नबूवत का दावा किया है
ओदा हसब ते नसब कैसा है, ओदा हसबो नसब कैसा है। ते अबू सुफियान कहिंदा मैं आख्या है ओदा हसब नसब ते बड़ा आला है, वो अच्छे नसब वाला है, अच्छे हसब वाला है। ते दूसरा सवाल है कहन लगा मैं उन्हें पूछ, बादशाह ने पूछया कि ते दसना इस खानदान दे विच क्या पहला कोई नबी गुजरे आए, क्या पहला कोई नबी मौजूद सी। फरमाया नहीं नहीं ये मुहम्मद ही है जिन्हें नबुवत का दावा किया है। तीसरा सवाल है क्या इस खानदान के अंदर कोई बादशाह गुजरे आए, कोई बादशाह रे आवे, क्या नहीं नहीं इस खानदान के अंदर कोई बादशाह नहीं रहा। चौथा सवाल हरकल बादशाह ने जेड़ा अबू सुफियान दे कोलों कीता है, कहन लगा इते दस ना इनू जेड़े मनन वाले ने इहदी दावत कबूल करन वाले केड़े लोग ने, अमीर ने या ज्यादा गरीब ने, माड़े माड़े लोग ने या फिर जनाब तगड़े लोग ने। कहन लगा हजे तक ते माड़े माड़े लोग ही इहदी दावत ते मुसलमान होए ने। ते जनाब चो पंजवां सवाल कहन लगा इते दस ना इहदे जेड़े मनन वाले ने एदा कलमा पढ़ने वाले ने दिन ब दिन वधदे जा रहे ने या दिन ब दिन घटदे जा रहे ने। कहन लगा हक ते सच ते ए ही है कि दिन ब दिन वधदे जा रहे ने। हजरात मेरे पैगंबर दा उस वेले अबू सुफियान सख्त तरीन मुखालफ सी, सख्त तरीन दुश्मन सी, लेकिन वेखो दुश्मन की जुबान तो मेरे पैगंबर दा किरदार बयान हो रहा है। दुश्मन की जुबान तो मेरे पैगंबर दियाँ गल्लां ते मेरे पैगंबर सिफता हो रही ने। अगला सवाल इन्हें किया क्या किसी ने दीन कबूल करन तो बाद, क्या किसी ने इस्लाम कबूल करन तो बाद इस्लाम नू छड़िया भी है। कह लंगा जी ने किसी नहीं छड़िया। अगला सवाल है ये ते दसना क्या नबूवत का दावा करन तो पहला इन्हें जिंदगी के अंदर कभी कोई झूठ बोलिया है। अहे जी नहीं नहीं साडा मुखालफ जरूर है लेकिन असा को झूठ नहीं सुनया, क्या वह आहद शिकनी ते नहीं करदा, वादा खिलाफी ते नहीं करदा। नहीं जी ओ ते वादे दा बड़ा पाबंद है, ओते जनाब वादा वफा करने वाला है। अगली गल ए बादशाह ने पूछी है क्या तुहाडी ओदे नाल जंग होंदी है, अहे जी जंग होंदी है, कौन जेदा है जंग ते कदी ओ जित जांदे ने कदी असी जित जाने आ। आरी सवाल उन्हें कीता है ओ तुहानू किस चीज़ दी दावत दिंदा है, केरी चीज़ वल तुहानू बुलांदा है। अहे जी ओ आंदा वे के कल्ला अल्लाह ही है जिहड़ा सारा कुछ करन वाला, अल्लाह ही है जिहड़ा सारिआं दा मुश्किल कुशा, अल्लाह जेड़ा सारिआं दा हाजत रवा। वीर जे दर मेरे वल वेख्या जे अबू सुफियान भी उस वेले दुश्मन है ते जनाब हरकल जेड़ा बादशाह उस वेले काफर है, सारे लोग काफर ने ते मेरे पैगंबर दे किरदार दियां गल्लां हो रही ने। हुण जेड़ा बादशाह हरकल कहन लगा ओ अबू सुफियान गल सुन लै, जेड़ा मैं तेरे कोलों पहला सवाल कीता उहदा नसब कैसा है, जेड़ा इकल्ला दस चन भी हुंदा है ओ हुंदा ही आला नसब वाला है, होंदा ही अच्छे नसब वाला है, सोने नसब वाला जेड़ा होंदा है ओ अल्लाह दा नबी होंदा है। दूसरा सवाल मैं तेरे कोल कीता है क्या कोई खानदान दे अंदर पहला कोई नबी ते नहीं गुजरिया, शायद अगर नबी होंदा ते इन्हें जनाब ओदी तकलीद कीती होंदी ते ओदे वल वेख के नबूवत दा दावा कर दिता होंदा, लेकिन तू आखे नबी भी कोई नहीं गुजरिया। फिर मैं तेनों पूछया है कि कोई बादशाह ते नहीं गुजरिया, इन्हें इस वास्ते ऐलान किया हो ताकि मेरी बादशाहत कायम होए, तू आख्या बादशाह भी कोई नहीं गुजरिया। फिर मैं तेरे कोलों पूछया कि उहदी दावत ते किहड़े लोग मुसलमान हो रहे ने, तू आख्या माड़े ते कमजोर ते नबियां ते सब नालों पहला जिहड़े ईमान लियाउण वाले ने इह माड़े लोग होंदे ने, गरीब लोग ही होंदे ने। अगला सवाल मैं तेरे कोलों पूछया है कि मन्नण वालियां दी तादाद वध रही है या घट रही है, ते तू आख्या वध रही है। ते जेड़ा अल्लाह दा नबी हुंदा वे ओदी दावत दिन ब दिन फैलदी जांदी है, ओदी दावत जेड़ी दिन ब दिन वधदी जांदी है। ते अगला सवाल जेड़ा मैं तेरे कोलों पूछया है कि
ए जनाब ए इस्लाम कबूल करन तो बाद किसे उनु छड़या ते नहीं ते तू आखे नहीं इस्लाम वाला रंग ही ऐसा ए जनाब कलमे वाला रंग ही ऐसा है जिदे ते चढ़ जाए फिर नहीं लथदा सिबगत अल्लाह व मन आसन मिन अल्लाह सिबगा ओ नौजवानों अपने ऊपर अल्लाह वाला रंग चढ़ाओ अपने ऊपर कलमे वाला रंग चढ़ाओ अपने ऊपर सुन्नत वाला रंग चढ़ाओ अपने उते कुरान वाला रंग चढ़ाओ दुनिया दिया रंगीलियां अंदर ना रंगया जाया जे रंग बरंगी दुनिया दे तोखे अंदर ना आया जे आओ अपने ऊपर सोने मुस्तफा दी सुन्नत वाला रंग चढ़ाओ मुस्तफा दे किरदार वाला रंग चढ़ाओ मुस्तफा दी सीरत वाला रंग चढ़ाओ फिर आंदा मैं तेरे को पुछया है कि जनाब नबूवत तो पहला उसने झूठ तो नहीं बोलिया ते जेड़ा नबी हुंदा वे झूठ बोल सकदा नहीं बोल सकदा तू आखे उन नहीं बोल लिया उन्हें कदी झूठ मैं तेरे को पुछया वह अहद शिकनी ते नहीं करदा नबी जेड़ा वादे दा जनाब खिलाफ वर्जी भी नहीं करदा ते आखिरी सवाल मैं तेरा तेरे को पुछया नबी हुंदा ही रब वल बुलाण वाला है नबी हुंदा ही रब वल देन वाला है हाय अल्लाह मैं कुर्बान जावा वीर जी इथे ते बेगाने भी मेरे मुस्तफा दियां तरीफा पे कर देने इथे ते बेगाने भी मेरे मुस्तफा दे किरदार दियां गल्लां पे कर देने अपने ही नहीं बेगाने भी सरकार की बातें करते हैं दुश्मन भी मेरे आका के किरदार की बातें करते हैं अपने ही नहीं बेगाने भी सरकार की बातें करते हैं दुश्मन भी मेरे आका के किरदार की बातें करते हैं वह शम्स कहीं वल कमर कहीं वलैल कहीं पे फरमा कर वह शम्स कहीं वल कमर कहीं वलैल कहीं पे फरमा कर कुरान में रब ताला भी खुद यार की बातें करते हैं दुश्मन भी मेरे आका के किरदार की बातें करते हैं दुश्मन भी मेरे आका के किरदार की बातें करते हैं इंज समझ नहीं आई तेंज समझावा मौलाना फरमांदे ने लिखन दुश्मन भी तारीफा लिखन दुश्मन भी तारीफा ले आकत ए हो जई होवे पैगंबर मुक्तदी होवन इमामत ए हो जई होवे और जेड़े कंडे सुटन रावां विच उना दियां गठरियां चावे दुआवां नाल बख्शावे दुआवां नाल बख्शावे शराफत ए हो जई होवे कटन रातां मुसल्ले ते खलोते पैर सोज जावन खुदा आखे न जागतना इबादत ए हो जई होवे अल्लाह फरमांदे ने व इन्ना लका लाजरन गैर ममनून व इन्ना कला ला खुलुकिन अजीम वाह सुबहान अल्लाह हुण इधर मेरे वेख्या जे मेरे पैगंबर दा किरदार इधर मेरा कम मक्के च बैठे ने तशरीफ फरमाने बैतुल्ला दे सेन अंदर एक जनाब हकीम आया समाद ए जेड़ा जनाब इलाज वगैरह करदा जिदे दे कोई जादू जिन्ना दा मसला होवे ए जदों मक्के अंदर आया है ते इनू मक्के वालियां ने आख्या वे ए समाद तू बड़े बड़े इलाज कीते ने बड़िया बड़िया नू ठीक कीता है
साडे इलाके विच इक शख्स है जिदा नाम मुहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम नऊज़ु बिल्ला ओदे ते भी जादू हो गया है। बैकियां बैकियां गल्लां करदा है ओदा ते इलाज करके आ ते समादा ने केड़ी गल ने मैं ते बड़िया बड़िया नु ठीक कर दिता है मैं ते बड़िया बड़िया दा इलाज कीता है मैं ते बड़िया बड़िया दे कोल गया वा ए जदों मेरे आका दे कोल आया है ते आ करके आंदा है मुहम्मद प्यार नाल पढ़ जरा सीने ठंड पवे जरा मुहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम है मुहम्मद मैनू पता लगे तुसी बीमार हो ते मैं तुहाडा इलाज करन वास्ते आया हूँ बंदा किसे ठीक ठाक बंदे नू सेहतमंद बंदे नू आके आखे लाल लगता है मैनू तेरा दिमाग हिलिया तू ठीक नहीं मैं तेरा इलाज करना है उन्हें छित्र लाना है कि नहीं खलो जा तू तू मेरा इलाज करेगा ओ मैं ठीक हाँ तू कौन है मेरा इलाज करने वाला पर मेरे आका ने जमात की गल का गुस्सा किया आए हाय ए ते मेरे आका दी सीरत ए उस पाई जान हर जगह ते गुस्सा कम नहीं आउंदा लोगां दा दिल जीतो नरमी दे नाल लोगां दा दिल जीतो इखलाक दे नाल लोगां दा दिल जीतो अपने किरदार दे नाल लोगां दे दिलां ते हुकूमत करो अपने किरदार दी वजह तो अपने इखलाक दी वजह तो अपनी गुफ्तार दी वजह तो इन्हें जदों इन्नी गल की ते मेरे आका मुस्कुरा पे आका फरमांदे ने जमात अच्छा गल सुन इलाज मेरा करी पर मेला मेरी गल सुन लै ऐ सुनाओ की सुनाना जे ते मेरे आका खुतबा पढ़ते ने इन्नल हम्दुलिल्लाह इन्नल हम्दुलिल्लाह नहमदु व नस्तईनु व नस्तगफिरु व नऊजु बिल्लाहि मिन शुरूरि अनफुसिना व मिन सय्यिआति आमालिना मन यहदिल्लाहु फला मुज़िल्ला लहु ومن يضلل فلا هادي له ونشهد ان لا اله الا الله وحده لا شريك له ونشهد ان محمدا عبده ورسوله हुण जमात इलाज करने वास्ते आया सी ए जदों इन्ने ए जुमले सुने इहदे अल्फाज सुने हाय अल्लाह इहदे दिमाग दियां खिड़कियां बदल गईयां इहदे दिमाग दियां खिड़कियां खुल गईयां दिल दी दुनिया बदल गई मैं ते इंज कहना वा इस जमात जिहड़ा इलाज करन नहीं बल्कि अपने दिल दा इलाज करवाण वास्ते आया सी ए ते जनाब शिफा देन नहीं बल्कि ते शिफा लैण वास्ते आया सी ते ठीक करन नहीं बल्कि अपना आप ठीक करन वास्ते आया सी आप ठीक होन वास्ते आया सी इन्हें आख्या मैं बड़े बड़े बादशाहां कोल गया वा उन्हां दा भी इलाज कीता है दुनिया ते बड़े लोगों का इलाज कीता है पर जेड़ा तुसां कलाम पढ़िया है ये जनाब किसे आम बंदे का कलाम नहीं मैनूं पता लग गया तुसीं वाकई अल्लाह दे नबी हो जमात ने भी कलमा पढ़िया ते मुसलमान हो गए ते इदों जनाब मक्के दे काफर ने इस इंतजार जो बैठे ने कि जमात हुणे आउंदा है अज लगदा जमात दी फूक कम आ जाएगी अज लगदा जमात दा जेड़ा वे ए जनाब फूक असर कर जाएगी ते जमात इधरों आया ते जमात उच्ची उच्ची पड़ी जांदा ला इला ला इल्लल्लाह जमात तैनू की हो गया लगदा ओदे कोल जाके अपना इलाज करवा ओदा करन दी बजाय तू तो आप बीमार हो गया है ते जमात आंदे मक्के दियो लोगो गल सुन लो मैं बीमार नहीं होया बीमार उदे कोल जान तो पहला सा उदे कोल जान तो बाद मैं तंदुरुस्त हो गया उदे कोलों आन तो बाद ते मैं ठीक हो गया वा लोगो मेरे पैगंबर दा किरदार मेरे पैगंबर दी सीरत आओ ना मेरे लोगों दा दिल जीतो ते किरदार दी वजह तो दुनिया वालियां दे सामने अपना किरदार रखो दुनिया वालियां दे सामने पहला अपनी जिंदगी रखो ना इत्थे ले जांदा है कोई बंदा अपने जिंदगी दे एक दिन दी कसम नहीं दे सकदा कि एक दिन मेरा आप ते रह गया कोई बंदा साल ते महीने ते हफ्ते ते दूर दी रह गई
एक दिन की कसम नहीं दे सकता कि मेरा जेड़ा एक दिन है मैं उसकी कसम देना वा। वीर जी साढ़े ते किरदार इस तरह ने, लेकिन मेरे पैगंबर का किरदार, मेरे पैगंबर की जिंदगी, अल्लाह फरमाते ने ला अमरुका इन्नहुम लफी सकरतिहिम या महून। उच्ची बोलो, बंद कर दे, बंद कर। अल्लाह फरमांदे ने ऐ मेरे आ सुनिया, मैनू तेरी सारी उम्र दी कसम है, हाय हाय, मैनू तेरी सारी जिंदगी दी कसम है, मैनू तेरी सारी उम्र दी कसम है। इंज कहना चाहना अल्लाह फरमांदे ने सुनिया, मैनू तेरे बचपन दी कसम है, मैनू तेरे लड़कपन दी कसम है, मैनू तेरी जवानी दी कसम है, मैनू तेरे दिनों दी कसम है, मैनू तेरिया रातों दी कसम है, तेरे उठन दी कसम है, तेरे बैठन दी कसम है, तेरे चलन दी कसम है, तेरे सौन दी कसम है। अल्लाह ने मेरे पैगंबर दी सारी जिंदगी दी कसम उठाई है, ते मेरे पैगंबर दा किरदार वेख के उठाई है। वीर जी आओ अपने अंदर किरदार पैदा करो, अपने अंदर अखलाक पैदा करो। हजरत अनस रजी अल्लाह तआला नो मेरे पैगंबर दे खादम ने मेरे पैगंबर दी 10 साल सेवा की है। हजरत अनस रजी अल्लाह ने 10 साल निचोड़ की कटते ने। हजरत अनस फरमाते ने दुनिया के लोगो लामिया कुन रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम सबाबन वला फहाशन वला लानन कान यकूलु लिआदिना इन्दल मतबी माला उतर बी अबी बिही। हजरत अनस फरमाते ने आमीना दे लाल तो इस्लाम है, मैं 10 साल पैगंबर दी सेवा कीती है। हुण हजरत अनस मेरे पैगंबर दे खादम ने, ते अजकल दे खादमा ते अजकल दे जिहड़े मुलाजम ते नौकरां नूं पुछो, हां जी तुहाडे मालक किस तरह दे, खुदा दी कसम है ओ जनाब अगू कहानी वखरी शुरू कर देंदे ने, अहे जी ए ते बड़ा जालम है, ए ते जदों दे आए आ सी इहदे कोल सुख ही नहीं पाया, ए बड़ा जुलम करदा साडे ते। ते हजरत अनस मेरे पैगंबर दे खादम ने 10 साल खिदमत करन तो बाद आंदे ने नबी पाक ने जिंदगी अंदर कदी भी मैनू बुरा भला नहीं आखिया, कदी मैनू जनाब मेरे पैगंबर नू मैं कदी भी बुरा भला कहंदिया नहीं सुनिया। ना मेरे पैगंबर फाश गुफ्तगो करन वाले ने, ना मेरे पैगंबर लानता भेजन वाले ने, ते ना मेरे पैगंबर ने किसे नू डांटे आए, ना किसे नू चिड़के आए। ते जनाब किसे नू मेरे अकाल सलातो इस्लाम ने ना चिड़किया भी नहीं, ना जनाब किसे नू डांटिया भी नहीं। ते अजकल असीं मुलाजमां ते किवें दा सलूक करने आ मुलाजमां दे नाल। ओ वीरिया जे रब ने तैनू इस काबल बनाया है, जे रब ने तैनू उचली स्टेज ते बिठाया है, जे रब ने तैनू माल अता कीता है, जे रब ने तैनू जनाब एक मन सबता कीता है, अपने तो जेड़े निचले लोग ने उन्हां दा ख्याल करिया कर, उन्हां दे नाल बद सलूकियां ना करिया कर, उन्हां नाल हुस्ने सलूक नाल पेश आया कर। ओ याद रख जेड़े करीब दे रहण वाले इन्हां नूं ते पता लगदा किरदार किवें दा है। लोगां दे नाल ते भावें तू हस हस के गल्लां करें, पता किरदार दा उदों लगदा जदों किसे माड़े नूं मिले, जदों किसे गरीब नूं मिले। वड्डियां नूं ते बंदा बड़े तरीके नाल आओ जी बिस्मिल्ला शेर साहब फलाणे साहब ए जनाब बंदा कह कह के गल्लां तारीफां बड़ियां करदा है, पता किरदार दा उदों लगदा है, पता सीरत दा उदों लगदा है जदों किसे माड़े नूं मिले, ते उदों तेरा किरदार उदों तेरा अखलाक किस तरह दा होना चाहीदा वे। इत्थे अल्लाह जाणदा है माड़िआं नूं वेख के मत्थे ते वट पा लैंदे आ, माड़िआं नूं वेख के राज बदल लैंदे आ, माड़िआं नूं वेख के गरीबां नूं वेख के। जनाब कई बंदे आंदे ने जरा ध्यान नाल जफ्फी भी सही तरह नहीं पाउंदे, किधरे मेरा कट सूट जेड़ा वाटी ना पै जावन खराब ही ना हो जावे, ना ना ऐ कोई किरदार नहीं है, ते दो रंगी है। वड्डियां नूं मिलन दा अंदाज होर है, गरीबां नूं मिलन दा अंदाज होर है। दो रंगी छोड़ दे यक रंग हो जा, या सरासर मोम हो जा, या सरासर संग हो जा। वीर इस्लाम अंदर दो रंगियां नहीं चलदियां, एक रंग ही चलदा है, तो इस्लाम वाला रंग है, वो कुरान वाला रंग है। सदके कुरबान जावा मेरे पैगंबर दी सीरत है वे, मेरे पैगंबर नु जिदू भी कोई भी चांदा जनाब जिथे चांदा मेरे पैगंबर नु मिल सकदा सी,
कोई ये पाबंदियां नहीं सन, कोई टाइम फिक्स नहीं सन कि अमीर अमीर जेड़े ने ओ जनाब आके मिलन ते गरीबां नूं मेरा कम मिल देने, ना ना, बल्कि मेरे आका ते माड़िया नाल ज्यादा मुहब्बत करया कर दे, मेरा कम माड़िया नाल ज्यादा प्यार करया कर दे, माड़िया दे नाल ज्यादा वक्त गुजारिया कर दे। हाय अल्लाह मैं कुर्बान जावां, इत्थे ते साडी कोशिश इही हुंदी है असीं जनाब वड्डियां बंदियां दे करीब होईए, ओ कदी ना माड़िया दे वी करीब हो के वे। अल्लाह जानदा है तो छोटियां जीयां इन्हां नूं खुशियां दे के वे, छोटियां जीयां इन्हां दे चेहरे ते मुस्कुराहटां ले आ के वे, इन्हां दे चेहरियां ते खुशियां ले आ, इन्हां दे चेहरियां ते मुस्कुराहटां ले आ। वेख वे रब तैनूं किवें रंग लावेगा, वे रब तेरे ते किन्नियां रहमतां दा नज़ूल करेगा। आओ ना गल जरा दूर ना निकल जावे, आमीना दे लाल जनाबे मुहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। दूसरे गल किरदार दा बंदे दा उदों पता लगदा है, बाहर ते बड़ा जी किरदार है, घर की है, घर ते बड़ा तंग करदा है, घर ते जदों वड़दा तत्ता ही वड़दा है, घर ते जदों भी आउंदा गुस्से नाल भरे ही आउंदा है, इंज ही है कि नहीं? कई बंदे बाहर चंगे ने ते घर मंदे ने, और हकीकत है भाई जान के वेखो ते बंदे दा किरदार किवें दा, ओह फिर दसेगी के जनाब जदों घर आउंदा गुस्से नाल भरिया हुंदा है। ते आमीना दे लाल जनाबे मुहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम दी प्यारी बीवी हजरत सफिया बिनते हुई रजी अल्लाह ताला अन्हा मेरे पैगंबर दी बीवी है, ते मेरे पैगंबर दे किरदार दियां गवाहियां दे रही है। आप हजरत सफिया उम्मुल मोमिनीन फरमांदियां ने, वा मार आई तो हजरत सफिया फरमांदियां ने कि आमीना दे लाल सलातो वसलम मार आई तो आहतन आहसन खुलुकम मिर रसूलिल्लाह। ओ दुनिया दे ओ लोगो, मैं अपने शोहर अपने खामद नालों वध के किरदार ते हुस्न अखलाक वाला बंदा अज तक मैं दुनिया ते नहीं वेख्या। ते हजरत अम्मा जी आयशा फरमांदियां ने, एक दे कोल किसे ने सवाल किया, अम्मा जी मेरे पैगंबर दे अखलाक दे बारे ते दसो, किरदार दे बारे ते दसो। ते अम्मा जी फरमांदियां ने, क्या तू कुरान नहीं पढ़िया? जी मैं कुरान पढ़िया है। फरमाया कान खुलुकुल कुरान, सारे दा सारा कुरान ही मेरे पैगंबर दा अखलाक है, सारे दा सारा कुरान ही मेरे पैगंबर दा किरदार है, सारे दा सारा कुरान ही मेरे पैगंबर दियां सिफतां बयान कर आया है। वाह सुभान अल्लाह वीर जी, घर वालियां दे नाल सोहना अखलाक नाल पेश आया करो। आमीना दे लाल फरमांदे ने, खैरुकुम लिया अली, ओ लोगो तुहाडे विचों बेहतरीन बंदा होवे, तुहाडे विचों जिहड़ा खैर वाला बंदा होवे, जिहड़ा अपने घर वालियां नाल चंगा है, जिहड़ा अपने घर वालियां नाल हुस्न अखलाक नाल पेश आउंदा है, ते बाहर जनाब कुकड़ कड़ाइयां, बाहर यारां दोस्तां नाल पार्टियां, ते घर आके दाल ही पका लो, ए इंसाफ नहीं, ए किरदार नहीं। जो अपने वास्ते पसंद करो ओही, दूसरे वास्ते पसंद करो, खुदा दी कसम है बड़े बड़े नाम ने जेड़े बाहर चंगे भले होंदे ने, घर दे अंदर उन्हां दा किरदार बड़ा गंदा होंदा। औरतां ते मारनगे, जुलम करनगे, हाथ चुकनगे। जेड़ा मर्द औरत ते हाथ चुकदा, मैनूं मर्द ही नहीं मनदा। ओ मर्दां दी गल किहदे नाल बनदी है लड़ाई? मर्दां नाल ना कि औरतां नाल? बोलदे नहीं मर्दां दा, जेड़ा मर्द औरत ते हाथ चुके ओ मर्द नहीं हकीकत दे अंदर। आओ ते मेरे पैगंबर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने जिंदगी दे अंदर, जिंदगी दे अंदर किसे औरत किसे अपनी बीवी ते जुल्म कीता? ओ बोलो जुल्म कीता? हाथ चुकना ते दूर दी गल है, मेरे पैगंबर ने किसे बीवी दा सदके जावा दिल ही नहीं दुखाया। वाह सुभान अल्लाह। बल्कि हजरत अम्मा जी आयशा फरमांदियां ने, मेरे पैगंबर घर दे अंदर इस तरह रहन मिलन वाले के घर दे अंदर साडे नाल साडे कम्मां दे अंदर हाथ बंडांदे। मेरे पैगंबर आप अपनी जुत्ती दा तस्मा जनाब पांदे और आप अपने काम अक्सर करिया करदे, बल्कि जेहड़े साडे काम हुंदे नाल ओह वी करवाया करदे। ए जे मेरे पैगंबर दी सीरत है, जे मेरे पैगंबर दा किरदार। और कितने मैं वाकया याद आया, हजरत सुमामा
अजे मुसलमान नहीं होया ते ए यमामा कबीले दा सरदार है ते बड़िया गल्लां करदा इस्लाम दे बारे बड़ा जनाब ते एक दिन सहाबियां ने नू पकड़ लिया कैद कर लिया ते लिया के जनाब मस्जिद नबी अंदर थम नाल बन दिता। इदू मेरा कानो पता लग गया कि समामा नू फड़ लिया है समामा नू कैद कर लिया है। वाकया जरा सुने अज मुहब्बत नाल प्यार नाल सुनाना चाहना वा ते मेरे आका सलातो सलाम आए आकर के आका फरमांदे नू समामा उतां ते अखियां कर। इस मामा ना बड़ा गुस्से नाल चिड़ा गुस्से नाल जनाब लाल पीले ते नजरां थले ने ऐस मामा जरा उतां ते वेख ऐस मामा जरा ध्यान ते उतां कर। हजरत फरमाया दस मर्जी की तेरिया अल्लाह ले आंदा तेनों हुन कैद विच मेरी आ। ओ बाबा जी समझाओ दुआ करो अल्लाह मगफरत फरमाए और सुना दवा बोलते नहीं। हजरत फरमाया दस मेरा आका के पुछते ने हजरत फरमाया दस मर्जी की तेरिया अल्लाह ले आंदा तेनों हुन कैद विच मेरिया पेश न जाने हुन की तेरी दलेरिया तेरे नल कड़िए किवें गल विहार दी जोक मदीने वाले अहमद सचेयार दिए। ते जनाब बड़ा गुस्से दे अंदर लाल पीला है आका फरमांदे ने समामा तेरा अखा ते उतां चुक ते ए आंदे मुहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम तेरे शहर नाल बुरा मैनू कोई शहर नहीं लगदा तेरे चेहरे नाल बुरा मैनू माजल्ला कोई चेहरा नहीं लगदा। मैं ना समामा कदी एक बारी अखां उतां करके वेख ते लिया हुंदा मेरे पैगंबर दे चेहरे नूं अगर वेख लिया हुंदा ते इंज दी गल ना करदा। ते जदों इन्ने इन्नी गल कीती कोल हजरत उमर खड़े ने ते इंज हथ जिहड़ा तलवार ते वे ते जिहड़ियां नजरां ने आमीना दे लाल दे चेहरे वाले के हुणे इशारा होवे मैं इहदी गर्दन उड़ा दवां ते हजरत उमर रज़ी अल्लाह तआला नूं इजाजत मंगदे ने महबूब जी ए बड़ा बेअदब बड़ा गुस्ताख इन पता ही नहीं तुहाडे नाल गल किवें करनी है। आका फरमांदे ने ए उमर नहीं नहीं बंदा चौधरी टकरिया बंदा सरदार टकरिया है हुण इहदे नाल काम भी सरदारां वाला करना है। ए बंदा चौधरी है जरा ते इहदे नाल काम भी चौधरियां वाला करना है। महबूब जी दसो आका फरमांदे ने ए उमर जा मेरे घर जाके कह दे जिन्ने दिन समामा इत्थे कैदी रहेगा सुबह दोपहर शाम इहदा खाना मैं मुहम्मद घरों आवेगा। अल्लाह कौन देंदा जिंज तुहानू कोई गल करे तुहाडे खिलाफ कि साडे खिलाफ गल करे सानू मंदा बोले साडे इलाके नू मंदा बोले तो अहीं उहनू रोटी खवावांगे करो अहीं तो उहदा घाटा ला देवांगे इंजी है कि नहीं। मैं मदीने शहर अंदर खड़ा है मस्जिद नबी अंदर खड़ा है पैगंबर के सामने खड़ा है कहंदा ना तुहाडा शहर चंगा लगदा ना तुसीं चंगे लगदे हो ते मेरा आका दा किरदार की आका फरमांदे ने जिन्ने देर इत्थे रहेगा रोटियां रोटी मेरे घरों आएगी। वाह सुभान अल्लाह वो इंज दा हौसला ते आमिना दे लाल दा ही है वो किसे होर दा हो सकदा नहीं। सदके कुरबान जावा इदू तीन दिन गुजर गए रोटियां खांदा रहा दुध पींदा रहा तीन दिन तो बाद मेरे आका आए तीसरे दिन सरवर बैंदे आ कोल ने किवें समामा तेरे कौड़े जे बोलने उतां ते वेख के अखियां क्यों कीती अनबोलने शहर मदीना जिथे रहमत गफार दी जोक मदीने वाले या कफर मंद ने ऐस मामा दौता ते ध्यान कर दसना फिर तेरे नाल की गल करिए ते एक पता की आंदा वे आंदा दुश्मन नाल जो दुश्मन कर दे तुसी करा दे
देर ना लाओ मेरा लहू बहा दो, मारो तलवार जाए जान सरदार दी। जोक मदीने वाले अजे भी ततियां गल्लां करदे, अजे भी गुस्से अंदर भरे आए, वेदर मेरे वाल वेखे आ जाए। ए समामा जिन्ना जिन्ना गुस्सा करदे मेरे आका अपनी नरमी उन्नी उन्नी बधा देंदे ने। ए जिन्ना जनाब उच्चा बोलदे मेरे आका उन्ना नीवां बोलदे ने। ए जिन्ना गुस्सा करदे मेरे आका उन्ने ठंडे मिजाज नाल बोलदे ने। ए जिन्नियां जनाब सख्तियां करदे मेरे आका उन्नियां नरमियां करदे ने। वीर जी दिलां ते हुकूमत एवें ते नहीं कीती जांदी, दिलां ते कब्जा एवें ते नहीं कीता जांदा। ते जिद ओदी ते तरस आया सरकारां नूं, जिद ओदी ते तरस आया सरकारां नूं। छड दियो इस नूं हुक्म दे दित्ता यारां नूं, घरां नूं जावे मिले दोस्तां यारां नूं। मारन सरदारां नाहीं रस्म सरदार दी, जोक मदीने वाले। ते मेरे आका सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने आख्या साहब इदियां रस्सियां खोल देवो, इनू छड़ दे, इनू आजाद कर दियो। ये हुण जनाब इथों निकलिया बड़े गुस्से दे नाल, मस्जिद नबी चों निकलिया है। इदों मदीने ते बाहर आए इक कुआं है, उत्थे जाके बैठ गया है, नाले मुँह हथ धोण लग पिया। ते कुएं दे अंदर वेंदा है ते सोची पै गया, हाय हाय सोची पै गया है। ते की सोचदा है, उत्थे जाके आंदा है, ऐसा मामा उत्थे जाके सोचदा है, ऐसा मामा तूं की करदा रहा वे, ओ की करदा रहा वे। तू ओदे कोल ओदे शहर ओदे जनाब सिपाहियां दी मौजूदगी अंदर ओनू बुरा मंदा बोलदा रहा वे, ओ ताकत होण दे बावजूद तेरे नाल नरमियां वरतदा रहा वे, ओ सारा कुछ होण दे बावजूद तेरे नाल प्यार मुहब्बत नाल पेश आउंदा रहा वे। ऐसा मामा तू सख्तियां कीतियां ने, उहने नरमियां कीतियां ने। ओथे खलो के हुन सोचा दुड़ावंदा, ओथे खलो के हुन सोचा दुड़ावंदा। दुश्मन ते इंज नहीं कोई रहम कमावंदा, मैं करदारे सख्ती पर ओ नरमी वरतावंदा। ए खुलक गवाही देंदे अहमद सचियार दी, जोक मदीने वाले आंदे ने सोची पिया ते बंदा गया। हुण इथों जनाब सोच के ए जनाब ज़हन अंदर गल पै गई, हुण अगे फाड़ के ले आंदा सी, हुण इहदे नाल कोई भी नहीं ते आप वापस आ गया। हुण मस्जिद नबी नू ना ए भी शर्म सी कि मैं पहला इत्थे बड़ी बदतमीजी कीती है, हुण मस्जिद नबी दे दरवाजे ते कोल आके खलो गया है, तां जे झातियां बार बार मारदा है। ते मेरे आका सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम बैठे ने, साहबां दे ने महबूब जी लगदा समामा वापस आ गया है। ते मेरे आका फरमांदे ने साहबियो समामा हुण जा सकदा ही नहीं सी, समामा हुण जा ही नहीं सी सकदा। असीं इहदे नाल सलूक इंज दा कीता, इहनूं जान जोगा छड्डिया ही नहीं है। ओए सोच के मुड़िया फिर मस्जिद वल आवंदा, अदब थी आके सलाम सुनावंदा। खैर नल आया सोना नबी फरमावंदा। सारे जुम्मे दा छोड़, सारे जनाब तकरीर दा खुलासा ए अपने जुमले जुमला जेड़ा अपने दिलो दिमाग दे अंदर नोट कर लें। मेरा आका फरमांदे ने खैर नल आया सोना नबी फरमावंदा। अगो पता की कहिंदा है, कहिंदा नहीं जान देंदी, हाय हाय कहिंदा नहीं जान देंदी, कहिंदा नहीं जान देंदी, हुन कशश सरकार दी। कहिंदा हुन महबूब जी आका फरमांदे ने समामा
तेनों तो असी आजाद कर दिता सी, तेरिया रस्सियां खोलतियां सन, तू हुण की लैण आया। कहिंदा महबूब जी रस्सियां उदों खोलियां हजे जदों दिल नूं काबू कर लिया, हजे मैनू उदों आजाद किया हजे जदों दिल नूं अपना गुलाम बना लिया। हजे हजरात अपना अंदर किरदार इंज दा पैदा करो कि दुश्मन भी तुहाडे मोहतरफ बन जाए। अपना अखलाक इंज दा बनाओ, अपनी जिंदगी दे अंदर इस तरह के मामलात रखो कि लोग तुहाडी तारीफ करन, लोग आखन के बंदा दो नंबर नहीं है, बंदा एक नंबर, बंदा ठीक है, किरदार अखलाक दा सोहना है। तारीफ ए नहीं कि इहदी आवाज सोहनी है या ये आप सोहना है, तारीफ असल यह होंगी इहदा किरदार सोहना है। गल मुकदी है किरदारां ते, गल किरदार ते मुकदी है, किरदार नहीं तो बंदा भावें सोहना भी होवे ते बाद भी सोहनी होवे ते ओहदा भी होवे, मनसब भी होवे, कुछ मर जो मर्जी होवे, माल भी होवे, जे किरदार चंगा ना होवे ते कुछ भी सोहना, किरदार ते गल मुकदी है। ते ए समामा कहन लगा, आका फरमांदे ने समामा फिर आ गया, हुण दस की करिए। ते हुण पता की आंदा है, आंदा कलमा पढ़ाओ मिनो कर लो मुरीद जी, मैं तुहाडा मुरीद बनना है, कलमा पढ़ा। ये अल्लाह जानदा बाबा जी शमशाम ने मोती परो छड़े, ये हजरत यजदानी साहब अपने अंदाज नाल पढ़िया करते सन, आंदा कलमा पढ़ाओ मैनो कर लो मुरीद जी, अल्लाह सच्चे दी मन्ना मैं सच्ची तुहीद जी, तुसी ओ सच्चे नबी होई दी दिलों ताईद जी, कसम खुदा दी नहीं गुंजैश इनकार दी, जो मदीने वाले वीर जी मेरे पैगंबर दा किरदार वेख लै, मेरे पैगंबर दी सीरत वेख लै, अज अपना किरदार चकर। अल्लाह फरमांदे ने नून वल कलम वमा यस्तुरु मा अंत बिन मत रब्बी का बिमजनून व इन लकलाजरन गैर ममनून। कहते अल्लाह इस तरह ऐलान कर रहे ने, अल्लाह फरमांदे ने फबिमा रहमत मिन अल्लाही लिंत लहुम वलौ कुंत फज्जन गलीज़ल कल्बी लनफज़ू मिन हौलिका फाफू अनुहुम واستغفر لهم وشاورهم في الامر فاذا عزمت فتوكل على الله।